दोस्तों, हम जानवरों को उनके खाने वाला खाना खिलाते हैं। चलो प्यारे दोस्तों, ये है मंकी। मंकी क्या खाता है? मंकी को हम केला खिलाते हैं। प्यारे दोस्तों, ये है डॉगी। डॉगी क्या खाना पसंद करता है? डॉगी को हम अंडे खिलाते हैं। चलो म्याऊ म्याऊ। प्यारे दोस्तों, बिल्ली क्या खाती है? बिल्ली को हम मछली खिलाते हैं। कितने चाव से खाती है। म्याऊ म्याऊ। प्यारे दोस्तों, पांडा क्या खाता है? प्यारे दोस्तों, पांडा घास खाता है, तो हम पांडे को घास खिलाएंगे। चलो चप चप चप। चलो दोस्तों, अब देखते हैं टाइगर क्या खाता है। टाइगर मांस खाना पसंद करता है। यम्मी चप चप चप। प्यारे दोस्तों, ये है हाथी। और हाथी क्या खाना पसंद करता है? हाथी केला खाना पसंद करता है, तो हम इनको केला खिलाएंगे। चप चप चप। प्यारे दोस्तों, ये है भालू। और भालू क्या खाना पसंद करते हैं? चलो आइए देखते हैं। पहले हम भालू को खिलाते हैं चिकन। चिकन खिला के देखते हैं। नो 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 नो, ये नहीं खाएंगे, हम दूसरा खिलाते हैं। नो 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 नो, ये भी नहीं खाएंगे। ओ भालू खाते हैं शहद, तो ये शहद यम्मी। प्यारे दोस्तों, ये है चूहा। और चूहा क्या खाना पसंद करते हैं? चलो देख के हम इनको चिकन खिलाते हैं। नो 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 नो, ये चिकन नहीं खाएगा। फिर हम इनको शिमला मिर्च खिलाते हैं। नहीं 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 नहीं, ये शिमला मिर्च भी नहीं खाएगा। ये खाएगा मक्खन, ये खाएगा केक। यम्मी। प्यारे दोस्तों, ये है शेर। और शेर क्या खाना पसंद करता है? ये किसको गाजर दी? नहीं नहीं नहीं, गाजर नहीं खाएगा। नहीं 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 नहीं, बैंगन भी नहीं खाएगा। इसको हम खिलाते हैं चिकन। वाओ, ये चिकन खाएगा। यम्मी। दोस्तों आइए देखते हैं लास्ट में क्या है। ये घोड़ा। घोड़ा क्या खाता है? शिमला मिर्च। नो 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 नो। ये चिकन। नो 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 नो। घोड़ा खाता है घास। यस यम यम्मी यम्मी यम्मी। दोस्तों वीडियो कैसी लगी? वीडियो को लाइक करें और चैनल को तो जरूर सब्सक्राइब करें।